हाय, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल क्रेजी टेस्टी फूड पे। आज हम बनाने जा रहे हैं पालक और आलू की सब्जी, जो बहुत ही इजी और सिंपल है। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए सामग्री 250 ग्राम पालक। आप अपनी ज़रूरत के अनुसार पालक ले सकते हैं या फिर अनुसार ले सकते हैं, लेकिन मैंने 250 ग्राम पालक लिया है। 3 मीडियम साइज के आलू को क्यूब में काट लिया है इस तरह से। और ये छौंक के लिए जीरा, मिर्च, जीरा चुटकी भर है। यह हल्दी पाउडर है जो 1/4 टी स्पून है। नमक तो ये छौंक के लिए मैंने जीरा लिया है जो चुटकी भर है। ये 1/4 टी स्पून हल्दी पाउडर है। नमक अपने स्वाद अनुसार डालें। ये मैंने 6-7 हरी मिर्च, जिसको मैंने मोटे इतने बड़े बड़े टुकड़े में काट लिया है। और ये 4-5 लहसुन की कलियां हैं जिसको मैंने काट लिया है। और ये एक मीडियम साइज टमाटर है जिसको मैंने काट के रख लिया है। अब हम बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले गैस को ऑन करते हैं और कढ़ाई गरम करने के लिए रख देते हैं। जब कढ़ाई गरम हो जाए तो उसमें हम तेल डालेंगे। हमारा कढ़ाई अब गरम हो चुका है। अब हम इसमें तेल डाल देते हैं। हम सरसों तेल का यूज कर रहे हैं, आप जो चाहे वो तेल डाल सकते हैं। मैंने 1 टेबल स्पून तक तेल डाल दिया है। अब इसमें हम जीरा डालेंगे, लहसुन डालेंगे और हरी मिर्च डालेंगे। इसमें हम आलू डाल देते हैं। चलाते हुए पकाएंगे। अब पालक भी डाल देते हैं। इसको अच्छे से चला लेते हैं और मिक्स कर लेते हैं। इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसे ढक देंगे। अब इसमें हम नमक डाल देते हैं ताकि आलू अच्छे से गल जाएगा। आप अपने स्वाद अनुसार नमक डाल सकते हैं। तो हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। आँच को मीडियम रखें, नहीं तो हाई फ्लेम जाएगा तो सब्जी जल सकती है। अब इसमें हल्दी पाउडर भी डाल देते हैं। डाल के अच्छे से चला देते हैं और ढक के पकाएंगे। इसको हम अच्छे से चला लेते हैं और थोड़ा सा जीरा पाउडर डाल देते हैं। 1/2 चम्मच जीरा पाउडर डाल देते हैं और अच्छे से इसे मिक्स कर लेते हैं। चेक कर लेते हैं हमारा आलू गला है कि नहीं। अभी अच्छे से गला नहीं है, तो इसे ढक के पकाएंगे। मैंने बीच-बीच में चलाते हुए सब्जी पकाया है और आलू हमारा लगभग गल चुका है। देखिए गल चुका है। अब हम इसमें टमाटर डाल देंगे। अब इसे चला लेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर से एक बार ढक देंगे ताकि एकदम अच्छे से पक जाए सब्जी हमारी। हमारा सब्जी अब बन के तैयार हो चुका है। अब हम गैस को बंद कर देते हैं
और इसे बाउल में सर्व करते हैं। लीजिए, बन के तैयार हो गई हमारी आलू और पालक की भाजी। आप भी अपने घर पे बनाइए और हमें कमेंट करके बताइए कि कैसे बनी है। ये बहुत ही हेल्दी है और स्वादिष्ट भी। आप इसे रोटी या चपाती या चावल के साथ खा सकते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो।